तो हेलो गाइस, आज मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि आपके पास अगर कोई भी मेमोरी कार्ड ख़राब हो जाए, ठीक है, या फिर एरर शो कर रहा है या कोई भी प्रॉब्लम हो अगर हो जाए तो उस ख़राब मेमोरी कार्ड को आप लोग कैसे रिपेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस, सबसे बेस्ट प्रोसेस मैं आप लोगों को बताऊंगा, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखना, ठीक है। मैं 2 स्टेप बताऊंगा जिससे आपका नॉर्मली आपका मेमोरी कार्ड ठीक हो जाए, ठीक है। तो उसके बाद भी अगर नहीं ठीक हुआ तो उस प्रोसेस में आपको माने उस टाइम आपको क्या करना है, ठीक है, सब कुछ मैं आज इस वीडियो में बताऊंगा। तो आप लोग वीडियो को देखते रहिए, ठीक है। तो कैसे एक्चुअली मेमोरी कार्ड का प्रॉब्लम क्या होता है कि जब भी मैं कोई मोबाइल में डालता हूँ, ठीक है, उधर कोई एरर शो करता है कि मेमोरी कार्ड नॉट सपोर्टेड, या फिर कोई नॉर्मली फाइल शो नहीं करता या क्रॉप्ड हो जाता है, ठीक है। ऐसा बहुत सारा प्रॉब्लम होता है, लेकिन मेमोरी कार्ड ओके रहता है, ठीक है, कोई टूटा फूटा नहीं है, ठीक है। तो गाइस, इस प्रोसेस में मतलब इस टाइम आपको क्या करना है कि आप लोग सबसे पहले एक ऐसे कुछ ले लीजिए, ठीक है। तो आपको सबसे पहले देखिए इधर जो पार्ट है ना, इधर देखिए बहुत शो कर रहा है लाइन लाइन। तो आपको क्या करना है, इस चीज़ को लेकर आपको एक बार इधर से ऊपर से एक बार ऐसे ऐसे कर देना है, ठीक है। मैं एक बार दिखा देता हूँ आप लोगों को। ऐसे सबको हर एक चीज़ को आपको अच्छे से ऐसे ऐसे कर देना है, ठीक है। तो देखिए इसके बाद आपको इधर का जो ब्लैक टाइप का कुछ शो करता है, ठीक है, आपका आप अगर अच्छे से देखेंगे तो इधर देखिए बहुत टाइम क्या होता है कि कोई भी चीज़ अगर मोबाइल में एक ही साथ मैंने रह कर ख़राब हो जाता है, ठीक है, इधर स्पॉट पड़ जाता है, ठीक है, इधर देखिए स्पॉट आ जाता है। तो इसी वजह से कभी कभी ऐसा होता है, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ दूसरी चीज़ के। अगर सोचिए कि आपका मेमोरी कार्ड में कोई भी फाइल जब भी आप लोग ट्रांसफ़र करते हैं, ठीक है, मेमोरी कार्ड सब कुछ ठीक ठाक है, आप फाइल ट्रांसफ़र करने के टाइम आपका मेमोरी कार्ड एरर शो कर रहा है या फिर फाइल जाने के बाद क्रॉप्ड हो जाता है, ठीक है। तो उसी टाइम आपको क्या करना है, कोई भी आप एक काम करिए, आपके पास अगर पेट्रोल है, ठीक है, पेट्रोल है तो आप एक ब्रश में पेट्रोल लेके आप इस पोर्शन में आप लोग को अच्छे से पॉलिश करना है, ठीक है, पेट्रोल लेके, ठीक है। आप लोग ट्राई करके देख सकते हैं, ठीक है। तो आप लोग इस पोर्शन में एक बार पॉलिश करेंगे और इसके बाद इधर जो देखिए कुछ शो कर रहा है, ये देखिए इधर देखिए कुछ स्पॉट टाइप का कुछ शो कर रहा है, इधर भी थोड़ा धूप में रख के आप लोग एक बार हिट कर रहा है। उसके बाद आप मोबाइल में घुसाइए, ठीक है। तो आई थिंक आपका मेमोरी कार्ड 100% ठीक हो जाएगा। और इसके बावजूद भी आपका मेमोरी कार्ड ठीक नहीं होता है तो लास्ट एक प्रोसेस है, आप मैंने डिस्क्रिप्शन में, ठीक है, सैनडिस्क का अगर आपके पास सैनडिस्क का मेमोरी कार्ड है, ठीक है, तो मैं सैनडिस्क का कस्टमर केयर का नंबर दे दूंगा। तो आप लोग कस्टमर केयर में कांटेक्ट करके आप लोग बता सकते हैं कि मेरा मेमोरी कार्ड ठीक है, ठीक है, तो वो काम नहीं कर रहा है। तो उधर से आपको पूरा प्रोसेस बता दिया जाएगा, ठीक है। आपको ज़्यादा पैसा भी नहीं लगेगा, वो लोग सब कुछ प्रोसेस बता दिया जाएगा कि आपका मेमोरी कार्ड कैसे रिप्लेस करना है, सब कुछ, ठीक है। ये बहुत लोगों को नहीं पता है तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। आप कस्टमर केयर पे आप लोग कांटेक्ट करिए सैनडिस्क का, ठीक है। तो शायद वो लोग आपको रिप्लेसमेंट कर देगा, ठीक है। अगर आपका मेमोरी कार्ड कोई टूटा फूटा ना हो या कोई अगर दूसरा कोई प्रॉब्लम है, अगर आप लोग इस प्रोसेस को ट्राई करने के बाद भी अगर नहीं ठीक हुआ, ठीक है, तो गाइस ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों को देना था। तो गाइस आप लोग एक बार पहले ट्राई करिए, ठीक है। तो आई थिंक आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। तो गाइस चलिए आज के लिए इतना ही। मैं मिलता हूँ आपके साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कमेंट्स और शेयर करना मत भूलिए, ठीक है। चलिए गुड बाय।